भाई ये रहे चाइना के 3 यूनिक गैजेट, जो चाइना के तो नहीं बल्कि हमारे ज्यादा काम में आ सकते हैं। मगर इससे पहले पिछली वाली वीडियो में 4 लाख से ज्यादा लोगों ने लाइक किया था, तो उन सभी को कुछ न कुछ गुड न्यूज जरूर मिली थी। किसी का फ्री में रिचार्ज हो गया, तो किसी को आईफोन मिला और कोई तो अपने क्लास में फर्स्ट भी आ गया था। अगर आप भी इस वीडियो को जस्ट भी लाइक करते हो तो 24 घंटे के अंदर आपको भी एक बहुत बड़ी गुड न्यूज मिलेगी। तो ज्यादा सोचो मत मेरे भाई, गुड न्यूज का सवाल है, बस एक क्लिक ही तो करना है, तो जल्दी से क्लिक करो। अगर आपके भी जूते आपको गिरा देते हैं तो फिर आपको भी इस गैजेट को अपने जूते के नीचे लगा लेना है। फिर आप कितने भी दौड़ो ये बिल्कुल भी नहीं सरक सकते हैं। और अब आप इस यूनिक ताले को देखो, इसको खोलने के लिए इसमें एक पासवर्ड को डालकर नीचे से ऑन करना पड़ेगा। और अब आप इस यूनिक सी चेन को देखो, इसको आप किसी भी छोटी या बड़ी जैकेट में लगा सकते हो, क्योंकि आप इसे अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। और अगर आप इन सभी गैजेट को खरीदना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करो।